Very good morning, class. Let us begin with the next illustration, illustration number 25. I hope you have done your homeworks. If there is any problem, you can write in the comment section or you can message me. Okay. Let us begin with illustration number 25. In illustration number 25, we have to calculate opening capital. We have to calculate opening capital. In the question, there are two partners, A and B. Okay. Their end capitals, capital of the end of the year are 7 lakh and 6 lakh respectively, and we have to calculate their opening capital. Drawings are given of A and B. Additional capital is introduced by B. Interest on capital is given. Okay, interest on drawings is given, and share of profit of each of the partners is given. So let us see how to calculate this. So we can make a format like this, particulars A and B, so that in one format only we can calculate the opening capital of both the partners. Okay, first of all, I have already explained you how to do this. First of all, we have been given closing capital. So closing capital, since it is not given that the capital is with fluctuating method or with fixed or it is a fixed capital, I already told you we assume that it is a fluctuating capital. Okay, closing capital is given of A 7 lakh and B 6 lakhs. Okay, so we have to add something and we have to subtract something. First of all, let us add. We will add the amount of drawings. I already explained you why 75,000 and 50,000. Then we also add interest on drawings. Okay, 7,500 and 5,000. Then we subtract additional capital. Additional capital. It is only brought by B. So B lay additional capital for OP 1 lakh rupees. So we have to subtract this. Okay. Then we have been given, and we have to subtract interest on capital. Interest on capital, it is already given in the question. We did not need to calculate it. 15,000, 10,000. And lastly, we have been given share of profit. So if it is profit, we will subtract. It is loss, we will add. Either profit will be there or loss will be there. Only one thing can be there. Okay. So the amount of profit given in the question is 1 lakh each. 1 lakh each. Okay. Now we do some calculations and we will get opening capital. So it would come to 7,75,000, 6,75,000, it will come to 6,67,500, and for this it will come to 4,45,000. This is how we are going to calculate and subtract additional capital, IOC and profit. Get this? Okay. This was our illustration number 25. Okay, now homework. Illustration number 26 you can do. Okay, it is very easy question. 27 you can do. Okay. Okay, let us start with illustration number 28. I'm just explaining you this illustration. Okay, you will do it on your own. Okay, it is given that Ramesh and Naresh are two partners. I'm telling you for Ramesh, you will do for Naresh. Okay, Ramesh and Naresh are two partners and their opening capital are 2,50,000 and 1,50,000 each. So Ramesh ki capital hai opening capital 2,50,000 aur Naresh ki hai 1,50,000.
ठीक है, ऑन 1 जुलाई उन्होंने 1 जुलाई को ये डिसाइड किया कि दोनों की कैपिटल 2 लाख ईच रखनी है, दोनों को 2 लाख ईच रखनी है। तो रमेश, व्हाट रमेश विल डू, रमेश विल विदड्रॉ 50,000 बिकॉज ही इज हैविंग 2,50,000, एंड व्हाट नरेश विल डू, नरेश विल ब्रिंग इन 50,000। ओके, सो लेट अस सी हाउ टू वी हैव टू कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। सो लेट अस सी हाउ टू कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर नरेश, अप टू 30th जून मीन्स 1 जुलाई को उसने 50,000 विदड्रॉ किए होंगे, क्योंकि दोनों की कैपिटल्स क्या रखनी है, 2 लाख 2 लाख रखनी है। तो अप टू 30th जून तो उसकी कैपिटल कितनी थी, 2,50,000 ही थी स्टार्टिंग में। तो 2,50,000 वी हैव बीन गिवन 8% पर एनम, तो इनटू 8/100 इनटू फॉर हाउ मेनी मंथ्स हिज कैपिटल वाज 2,50,000 फॉर अप्रैल मे एंड जून, ओनली फॉर 3 मंथ्स, सो 3/12। एंड फॉर रेस्ट 9 मंथ्स हाउ मच वॉज हिज कैपिटल, 2 लाख इंटू 8/100 इंटू 9/12। दिस इज हाउ वी कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। सो इट वुड कम 17,000 फॉर रमेश। फॉर नरेश यू विल डू ऑन योर सेल्फ। ओके, नरेश का आप खुद कर दो। ओके, नेक्स्ट इज illustration number 29. It's a very easy question, you will do it on own, do it on your own. Okay, so I'm just explaining one thing where you can get confused. In the question it is given that profit for the year ended 2019 is 60,000. Profit is given 60,000 and it is given that you have to transfer 40,000 to reserves. You have to transfer 40,000 to reserve. So we will subtract this 40,000 since we are transferring in the reserve. We will subtract it. अगर आप P&L appropriation बना के करेंगे तो भी हो जाएगा। आप left में लिखेंगे opening में 60,000, फिर यहाँ पे लिखेंगे 2 general reserve और last में कितना बचेगा, last में उनका बच रहा है 20,000। तो ये 20,000 ही distributable profit है। This is distributable profit that you have to distribute to the partners. Okay? Nothing is given in the question, what is the ratio, so we will distribute in 1:1 ratio. So 10,000 एक को, 10,000 दूसरे को। This is how you will calculate for profit. Okay, profit ऐसे calculate करेंगे आप individual, बाकी question आप कर लेंगे आराम से। Okay, let us start with illustration number 30. Okay, there are two partners X and Y. Okay, we have to calculate interest on capital. Okay, we have to calculate by both method, by fixed capital also or by using fluctuating capital also. So फर्स्ट लेट अस स्टार्ट विथ हाउ टू कैलकुलेट इट विथ फिक्स्ड कैपिटल मेथड। ओके, फिक्स्ड कैपिटल से कैसे कैलकुलेट करेंगे, वी ऑल नो इफ यू हैव टू कैलकुलेट ओपनिंग कैपिटल फ्रॉम क्लोजिंग कैपिटल इन फिक्स्ड कैपिटल मेथड, वी ओनली यूज टू थिंग्स, दो ही चीजें अपन लेते हैं। क्या लेते हैं, एडिशनल ड्रॉइंग अपन ने, सॉरी ड्रॉइंग्स जो की होती है, ड्रॉइंग्स किसकी, कैपिटल की। इफ द पर्सन हैज डन कैपिटल ड्रॉइंग्स देन वी एड इन द क्लोजिंग कैपिटल, एंड इफ person has done additional, if person has introduced additional capital then we deduct it from the closing capital and we get the opening capital. ये हमें पता है, हम सिर्फ दो ही चीजें लेते हैं fixed method में, ठीक है। So I am explaining you of X and you will do yourself of Y का आप लोग खुद करेंगे, ठीक है। So starting it is given that closing capital of X was 10 lakhs and on 1st May को X additional capital लाया 2,50,000 की, it is given in the question. एंड 1st October को उसने विड्रॉ कर लिए कैपिटल, क्वेश्चन में स्पेसिफिकली दे रखा है ही हैज डन कैपिटल ड्रॉइंग्स ऑफ ₹5 लाख। सो लेट अस सी हाउ वी कैलकुलेट ओपनिंग कैपिटल, वी विल राइट क्लोजिंग कैपिटल, वी विल एड द ड्रॉइंग्स 5 लाख, वी विल डिडक्ट द एडिशनल कैपिटल ऑफ 2,50,000 एंड वी विल गेट ओपनिंग कैपिटल ऑफ 12,50,000। नाउ वी नीड टू कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, सो वी नीड टू कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इन 3 पार्ट्स। कैसे 3 पार्ट्स, 1st अप्रैल तक, 1st अप्रैल से लेके 30th अप्रैल तक उसकी कैपिटल कितनी थी, 12,50,000। फिर 1st मई से लेके उसने एडिशनल कैपिटल लाया है, वो एडिशनल कैपिटल लाया है तो एडिशनल कैपिटल लाएगा तो इसमें ऐड हो गई उसकी कैपिटल, अब उसकी टोटल कैपिटल कितनी हो गई, 15 लाख हो गई। ओपनिंग कैपिटल 12,50,000 थी, देन ही ब्रॉट इन 2,50,000 ऑन 1st मई, सो ऑन 1st मई कैपिटल इज 15 लाख, 15 लाख हो गई उसकी कैपिटल। सो 1st मई से लेके
30th सितंबर तक, कब तक? 30th सितंबर तक हिज कैपिटल वुड बी 15 लैक्स, एंड ऑन 1st अक्टूबर ही हैड डन ड्राइंग्स ऑफ 5 लैक्स. सो फ्रॉम 1st अक्टूबर टिल 31st मार्च हिज कैपिटल वुड बी 10 लैक्स. सो लेट अस सी हाउ वी कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. ओके, रेट ऑफ इंटरेस्ट इज गिवन इन द क्वेश्चन 6% पर एनम. हियर इज द सॉल्यूशन. From 1st April to 30th April, or you can say 1st May, his capital was 12,50,000. So 12,50,000 multiplied by rate upon 100 into 1 upon 12, क्योंकि एक महीने के लिए ही उसकी capital 12,50,000 थी. The answer comes to 6,250. From 1st May to 30th September, his capital was 15 lakh, क्योंकि वो additional capital लाया 2,50,000 की, तो उसकी capital कितनी होगी? 15 lakhs. Into 6/100. अब कितने महीने तक रही? मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर. इट कम्स टू 5 मंथ्स. सो 5/12. द आंसर विल कम टू 37,500. देन फ्रॉम 1st अक्टूबर टिल 31st मार्च हिज कैपिटल वॉज ओनली 10 लैक्स, क्योंकि पहले 15 थी. अब 15 में से उसने 1st अक्टूबर को कितना विड्रॉ कर लिया? 5 लैक्स. तो कैपिटल कितनी बच गई? 10 लैक्स. तो 10 लैक्स इंटू 6/100 इंटू हाउ मेनी मंथ्स? 6/12. अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, 6 मंथ्स. सो आंसर कम्स टू 31,000. सो इस टोटल इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कम्स टू 73,750. ओके, आई हैव कैलकुलेटेड फॉर एक्स, नाउ यू विल कैलकुलेट इट फॉर वाई ऑन योर सेल्फ. ओके, लेट अस मूव फॉरवर्ड. अब अपन देखते हैं कि हाउ विल कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इफ इट इज फ्लक्चुएटिंग मेथड. फ्लक्चुएटिंग कैपिटल है तो कैसे कैलकुलेट करेंगे? ओके, लेट्स सी. इफ कैपिटल्स आर fluctuating, then how we need to calculate it. Okay, our format is same, particulars, then x and y. Again, I will be doing of x and you will be doing of y. Okay, let's see. Closing capital is given in the question. Closing capital D we have. 10 लैक्स और 12 लैक 50,000, ये तो आप करेंगे. सॉरी, ये वाला तो आप लोग करेंगे. ओके, सो इन फ्लक्चुएटिंग मेथड वी ऑल्सो इंक्लूड इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, वी इंक्लूड प्रॉफिट, वी इंक्लूड इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स, एंड वी ऑल्सो इंक्लूड ड्रॉइंग्स ऑफ प्रॉफिट ऑल्सो. ठीक है, ये फ्लक्चुएटिंग कैपिटल में अपन सब इंक्लूड करते हैं. अपन ने जब पढ़ा था तब देखा था पूरा फॉर्मेट, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे निकालते हैं फ्लक्चुएटिंग से. ठीक है, तो उस फॉर्मेट को एक बार वापस रीड करना, फिर करना क्वेश्चन. ठीक है, सो लेट अस सी. वी हैव ऑलरेडी बीन गिवन, ड्रॉइंग्स तो ऑलरेडी दे ही रखी है अपन को, तो वी विल एड ड्रॉइंग्स. चाहे ड्रॉइंग्स कैपिटल की हो चाहे प्रॉफिट की हो, वी इंक्लूड बोथ. सो इट इज गिवन 5 लैक्स, 5 लाख दी हुई है ड्रॉइंग्स. एंड वी हैव बीन ऑल्सो गिवन ड्रॉइंग्स. ओके, वी हैव ऑल्सो बीन गिवन ड्रॉइंग्स ऑफ प्रॉफिट. ओके, प्रॉफिट की ड्राइंग्स भी दे रखी है. अपन ने उधर नहीं ली थी, ध्यान रखना, फिक्स्ड मेथड में ये नहीं ली थी, क्योंकि प्रॉफिट ऑन ड्राइंग्स फिक्स्ड मेथड में नहीं लेते हैं. सो प्रॉफिट की ड्राइंग्स दे रखी है 2,50,000. ओके, इट इज गिवन. ओके, वी सब्ट्रैक्ट, और कुछ है नहीं ऐड करने के लिए, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स तो कुछ है नहीं. ठीक है, सो वी लेस एडिशनल कैपिटल. We have already seen additional capital here is brought in 2,50,000. 2,50,000 वो लाया था additional capital. Okay. And lastly, we will subtract his share of profit. It is given in the question, the profit during the year was 5 lakhs. Profit during the year was 5 lakhs. And since they are in sharing profits in the ratio 3:2, it is also given in the question कि वो 3:2 में profit share कर रहे हैं. यू फर्स्ट रीड द होल क्वेश्चन, देन यू सी द सॉल्यूशन, तो आपको और इजीली समझ में आएगा. ठीक है, तो प्रॉफिट शेयर कर रहे हैं 3:2 में, तो 5 लाख को डिवाइड करना है 3:2 में, तो एक्स का कितना आएगा? 3 लाख. 5 लाख को डिवाइड किया 3:2 में, तो एक्स का कितना आया? 3 लाख. दिस इज हाउ वी विल गेट द ओपनिंग कैपिटल. ये आ गया हमारा ओपनिंग कैपिटल. ओपनिंग कैपिटल कितना आया? 12 लैक्स. कितना आया? 12 लैक्स. ओके, नाउ वी नीड टू कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. लेट अस सी हाउ टू कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. लेट्स सी, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल.
So while calculating interest on capital, we will not consider the profit and we will not consider the drawings of interest. Okay, let us see. So again, from 1st April till 30th April, since we know he has brought in additional capital on 1st May and he had done drawings of capital on 1st October. So till from 1st April to 30th April, his capital would be 12 lakhs, 12 lakh rahi hogi uske capital, 6 upon 100 into 1 by 12. Okay. From 1st May till 30th September, his capital would have been 12 lakh plus 2,50,000, 14,50,000 into 6 by 100 into 5 by 12. Okay. Then from 1st October to 31st March, उसकी कैपिटल कितनी रही होगी? 14,50,000 माइनस हिज कैपिटल ड्राइंग्स 9,50,000 इंटू 6 बाय 100 इंटू 6 बाय 12. सो दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. इट कम्स टू 6,000. ओके, 14,50,000 into 6% into 5 by 12. It will come to 9,50,000 into 6% divided by 2. It comes to 28,500. So the total comes to 70,750. Since you will not use calculator, मैं आपको वार्निंग दे रहा हूँ, आप लोग कैलकुलेटर्स बिल्कुल यूज नहीं करेंगे. आप लोग घर पे बैठ के क्वेश्चंस कर रहे हैं तो इट इज स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड, कैलकुलेटर यूज नहीं करेंगे. आई एम यूजिंग द कैलकुलेटर जस्ट बिकॉज टाइम सेविंग हो जाए, वीडियो ज्यादा बड़ा ना हो इसलिए. ठीक है, इन स्कूल जब हम करेंगे तब हम विदाउट कैलकुलेटर ही सब कुछ सॉल्यूशन करेंगे. ठीक है, यू विल नॉट यूज कैलकुलेटर, आई एम प्रोहिबिटिंग यू. ओके, सो दिस इज हाउ वी कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इन फ्लक्चुएटिंग मेथड. नाउ यू विल आस्क द क्वेश्चन, सर व्हाई यू डिडंट इंक्लूड द प्रॉफिट एंड व्हाई यू डिडंट इंक्लूडेड दिस ड्रॉइंग्स ऑफ प्रॉफिट व्हाइल कैलकुलेटिंग हियर. आपने इधर से एड लेस क्यों नहीं किया जब उसने ये सब, आपने कैपिटल की ड्रॉइंग्स करी तब तो यहाँ से माइनस किया. ठीक है, उसने एडिशन कैपिटल लाया तब आपने यहाँ पे एड करके ऐसा किया, तो इन दोनों को कंसिडर क्यों नहीं किया? क्यों नहीं किया? क्योंकि इनका जो कैपिटल पे इफेक्ट पड़ा ही नहीं ना, आपने कैपिटल पे इफेक्ट तो पड़ा ही नहीं. उसका प्रॉफिट कब हुआ? ईयर एंड पे हुआ. ठीक है ना, ईयर एंड पे प्रॉफिट आया होगा उसका, तो उससे कैपिटल पे कोई इफेक्ट पड़ा ही नहीं उसकी. ठीक है, एंड वी ऑलरेडी नो ड्रॉइंग्स ऑफ प्रॉफिट तो हम लोग कंसिडर करते ही नहीं है. इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालते टाइम हम लोग इसको कंसिडर करते हैं सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स निकालते टाइम. ये पूरा एक्सप्लेनेशन मैंने अच्छे से आपको पहले दिया हुआ है जब मैंने टॉपिक पढ़ाया था. ठीक है ना, सो दिस इज हाउ वी कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. नाउ फॉर मिस्टर वाई यू विल डू ऑन योर सेल्फ. ओके.